इज नॉट शोविंग। एनीवन? समवन प्लीज रिस्पॉन्ड। हाँ, अब जाकर आया है। सर मे बी अप टू द मार्क। कोई भी रिस्पॉन्ड करो। सर वॉइस भी लैग हो रही है और वीडियो भी काफी लैग हो रहा है एक्चुअली। सर बीच बीच में हो रहा है, कंटिन्यूअसली नहीं हो रहा है। हाँ अच्छा, लेकिन आवाज तो आ रही है ना मेरी। सर, आवाज आ रही है सही से। सर ओके ओके, वीडियो लैगिंग है थोड़ा सा, तो काम चला लो आज का दिन। ओके, पहले मैं देख लूँ आप लोग का आज। वक्त मेरे पास में है नहीं। चलो ठीक है। को डिफाइन करना पड़ेगा। उसने हेलो एवरीवन, एम आई ऑडिबल नाउ? यस सर। यस सर।
ओके लॉट ऑफ एक्चुअली नेटवर्क डिस्टरबेंस इज देयर, यू नो इट इज रिकनेक्टिंग इन माय लैपटॉप आल्सो, इट इज रिकनेक्टिंग इन माय मोबाइल आल्सो। ओके, जहां तक गाड़ी चलेगी वहां तक हम लोग चलाएंगे, एंड आफ्टर दैट विल सी। ओके, सो आई ऑलरेडी प्रेजेंटेड माय स्क्रीन एंड दिस इज माय, वेयर इज माय स्लाइड्स। ओके, सो स्टार्टिंग विद द सेशन। ओके, सो फ्यू टॉपिक्स वी हैव ऑलरेडी कवर्ड एंड वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड द बेसिक एंड द इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ द मोबाइल कंप्यूटिंग। And till now, in first chapter, you will find the various topic and some of the topics you have already seen somewhere or maybe in the computer networks. You will find some sort of similarity between the topics. Okay, so we have seen first the introduction, but actually I have already done the repetition, or we can say revision part of this particular one. But still, so basically, mobile computing is a technology which allows transfer of all the types of data at any moment of time while on the move. Okay, पूरी स्लाइड को एक लाइन में। After that, functions and networks अलग अलग टाइप्स के, then telecommunication generation starting from 1G analog, 2G digital, then afterward 2.5G, GPRS services were added into the second generation, so it becomes 2.5G. So with the help of this 2.5G, you know, email browsing and all that other things were possible. After that, third generation, which was having, you know, 2 Mbps of the speed and other features. Then 4G, we all are using right now. That is fourth generation. We are experiencing it, and but we are not achieving, we are not receiving the speed and the bandwidth which has been claimed by the fourth generation, fourth telecommunication generation. But still, we are happy, and we are having, you know, very good speed with 4G. Okay. About 5G, I have not discussed about 5G. You know, a lot of things are already there on the internet, so which is having, you know, very good speed, and so many environmental effects are there from 5G. Okay. We discuss about the 2G scam. Okay, which is based on the which was related to the spectrum. Okay. So each and every each and matlab ke we are having the natural, we are having the frequency spectrum. Okay, and this particular frequency spectrum is being, you know, sold to the private companies or other different companies so that they can run the countries. Okay, they can give that particular spectrum to the company A, B, C and other. Okay, so they will use and they will provide the services to the user who are present in this country. Okay, so so basically spectrum usme use hoti hai alag alag uske, we can say for, you know, if you are if you, if there's a different technology for the low frequency, different technology for the medium frequency, and different technology for the high frequency. So basically it has been already divided. We'll see later. How we started with the cellular system, and we came to know that we have some advantages of first of all, I have already explained what is cellular system, that the whole city has been divided into number of region. Those regions are called as cell. Okay, those I have already explained you. Okay, so these are the shape of the cell, and these cells may be in the 3 cell pattern or maybe in the 7 cell pattern. Okay, it is also called as cluster because it has a, it is a group of 3 cell and it is a group of 7 cell. Okay, so what is the purpose behind using, what is the purpose behind you know, having this 3 and 7 cell cluster? Okay, so the very basic reason is that if we are going to use the frequency 1, frequency 2, frequency 3, so we can have you know, multiple frequencies, or we can have different frequencies in all the cell. Okay, so there will not be a frequency clash, and usme distortion nahi hoga on the, there and the, there will not be any kind of data loss or any call drop, something like that. Okay, so first of all, you need to understand that we are having a cell, and in each and every cell, as already I have explained you, in each and every cell there is a base station. Okay, there is a machine or there is a tower which permit each and every user in to communicate with others. Okay, मेरे पास में भी आज पेन टेबलेट है नहीं, वरना मैं आपको वापस एक बार डायग्राम ड्रॉ करके बताता।
सो फॉर ईच एंड एवरी सेल, देखो मैं इसी से थोड़ा सा ड्रॉ करके आप लोग को बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है? सो दिस इज माय सेल, फॉर एग्जांपल सेल नंबर वन. सो वी आर हैविंग वन, सो वी आर हैविंग डिफरेंट और वी कैन से सेपरेट बेस स्टेशन इन ईच एंड एवरी सेल. ओके, सो वी आर हैविंग दिस बेस स्टेशन. ओके, बेस स्टेशन को मैं सिंपल एक टावर से, या जो होता है ना हमारा एक इलेक्ट्रिक टावर होता है, या फिर इस तरीके से जो टावर होते हैं, तो वैसे मैं शो करता हूँ, ठीक है? सो वेन एवर आई विल ड्रॉ लाइक दिस डायग्राम, थोड़ा सा एक ऐसा, सो दिस इज द बेस स्टेशन. ओके, तो यहाँ पर हमारा बेस स्टेशन है, ठीक है? सो इफ एनी यूजर, ओके, इन दिस पर्टिकुलर रीजन मे बी, यू नो, नंबर ऑफ यूजर्स मे बी देयर. ओके, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 200, 1000, 2000, 5000, 10,000. ओके, डिपेंड ऑन द सेल्स आर डिवाइडेड डिपेंड ऑन द इंटेंसिटी ऑफ द यू नो, वी कैन से द पॉपुलेशन, और वी कैन से द डेंसिटी यू नो ऑफ यूजर्स. ओके, अगर ज्यादा यूजर्स है तो छोटे एरिया का सेल बनता है, और अगर कम यूजर है तो बड़े एरिया का भी सेल बन सकता है, ठीक है? आई गिव यू वन एग्जाम्पल दैट के हो सकता है कि खारगर जैसा एरिया है, या फिर बेलापुर जैसा एरिया, विच इज हैविंग लेस पॉपुलेशन एज कम्पेयर टू द कुर्ला, गोवंडी एंड द मुंबई. ओके, दोज एरियाज आर हैविंग वेरी कंजेस्टेड पीपल, ओके, कंजेस्टेड एरियाज. ओके, एंड इन अ यू नो, आपको 100 मीटर के, या फिर बोलेंगे उसको 1 किलोमीटर के सर्कल में, यू कैन फाइंड इन 1 किलोमीटर ऑफ सर्कल, यू कैन फाइंड यू नो 1000 पीपल, 2000 पीपल, और मे बी 5000 पीपल्स आर लिविंग, वन आफ्टर अनदर, वन आफ्टर अनदर, समथिंग लाइक दैट. ओके, बट इन द यू नो बिल्डिंग भी है, तो यहाँ पर भी आपको पॉपुलेशन थोड़ी उस वहां के कंपेरिजन में कम लगेगी. तो द एरिया इज डिवाइडेड, द सेल्स आर डिवाइडेड बेस्ड ऑन द डेंसिटी ऑफ द यूजर्स. ओके, जितने यूजर उसके हिसाब से बनते हैं. तो वी हैव डिस्कस दिस. ओके, अगर ये वाले यूजर को, ये वाले यूजर को अगर कॉल करना है, ठीक है, दीज टू यूजर्स वॉन्ट्स टू कम्युनिकेट विथ ईच अदर, देन फर्स्ट को, ऐसा नहीं कि चलो एक ही सेल में है तो ये डायरेक्ट एक से एक दूसरे से बात कर रहे हैं, ठीक है? दिस इज नॉट लाइक दैट. ओके, सो फर्स्ट द कॉल विल बी कनेक्टेड टू द बेस स्टेशन, देन बेस स्टेशन विल गिव द कॉल टू द यूजर. ओके, हम लोग कॉल लगाते हैं ना. सो वेन एवर वी यू नो कॉल समवन, सो व्हाट हैपेंस, ओके, वी हियर सम यू नो डायल अप ट्यून. ओके, कभी ट्यून आती है, कभी थोड़ा कुछ टाइम लगता है. सो ऑल दीज थिंग्स हैपन बिकॉज आर कॉल इज गेटिंग यू नो एस्टैब्लिश्ड एंड गेटिंग एंड गेट कनेक्टेड टू द बेस स्टेशन नियर, मतलब द एरिया इन विच वी आर, द सेल इन विच वी आर. ओके, सो इट गेट्स कनेक्टेड टू द बेस स्टेशन फर्स्ट, एंड देन बेस स्टेशन कनेक्ट्स आर कॉल टू द डेस्टिनेशन. फिर डेस्टिनेशन से रिस्पॉन्स बेस स्टेशन, बेस स्टेशन से हमारा. When we'll be going through the GSM, that is Global Service for Global System for Mobile Communication, then we'll understand these things very clearly. Okay, so this is all about the cellular system. हम लोगों ने पढ़ा. We are having you know few advantages of using the base station. Okay, like higher capacity, less transmission power, and all that. So इसको आप लोग तो simple है. कुछ डिसएडवांटेजेस भी है सेलुलर सिस्टम के. इंफ्रास्ट्रक्चर नीडेड बिकॉज यू नो वी नीड वन बेस स्टेशन, एंड बेस स्टेशन इज नथिंग बट अ टावर, और वी कैन से समथिंग लाइक दैट के आपने देखा होगा ना कि किसी बिल्डिंग के टॉप पर, टेरेस के ऊपर आपने देखा होगा, ठीक है, वहां पर बहुत सारे ऐसी मशीनें लगी रहती है. सो दोज आर नथिंग बट द BTS. ओके, वो एक्चुअली होते हैं BTS, बेसिकली आपके बेस ट्रांसीवर स्टेशन. बेस स्टेशन आपका उन उन सारे इसको कनेक्ट करने के लिए बेस स्टेशन होता है, तो आपके BTS होते हैं बेसिकली, ठीक है? तो हम लोग जैसे में पढ़ने वाले हैं, सो नो वरी अबाउट इट. सो एनी हाउ इफ वी नीड अ बेस स्टेशन ऑल्सो, देन बेस स्टेशन को लगाने के लिए भी यू नीड सम इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है? और वो इंफ्रास्ट्रक्चर काफी कॉस्टली भी रहेगा, ठीक है? तो वी नीड टू हैव वन इंफ्रास्ट्रक्चर इन ऑर्डर टू हैव दिस सेल्यूलर सिस्टम. ओके, अगर अगर कभी अगर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं रहेगा तो कोई वो नहीं, मतलब आपका कोई कॉल कनेक्ट नहीं हो पाएगा. ओके, सो वी नीड सम सॉर्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर विच इज नीडेड इन ऑर्डर टू हैव अ कम्युनिकेशन बिटवीन द यूजर हु आर इन द सेम सेल और मे बी इन द डिफरेंट सेल. ओके, cellular system needs a complex infrastructure to connect a base station, and this include many antennas, switches, and for call forwarding, location register to find the mobile, you know, lot of things are there na when you call someone, okay, so after 50 seconds of call you will cut the call. Okay, so what will happen,
आपका बिलिंग कैलकुलेट होगा कि हाउ मच यू हैव टॉक। अब तो ऐसा नहीं है बिकॉज यू नाउ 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 वी पीपल्स आर हैविंग नाउ दिस नेटवर्क नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर्स आर प्रोवाइडिंग दी टैरिफ्स और स्कीम लाइक दैट। ओके सो यू कैन टॉक अनलिमिटेड। बट इन अर्लियर डेज वी यूज टू कॉल 50 सेकेंड। तो 50 सेकेंड के हिसाब से हमारा अकाउंटिंग एंड बिलिंग होता था। ठीक है, तो ईच एंड एवरी पॉइंट। अच्छा, हम लोगों ने 1-2 मिनट के लिए अगर कभी अपना जीपीआरएस यूज किया, इंटरनेट यूज किया, तो फॉर दैट 2 मिनट्स हाउ मच वी हैव यूज, 1 सेकेंड में कितना यूज किया, उसके हिसाब से पूरा कैलकुलेट होके उतना उतना पैसा, उतना अमाउंट आपके अकाउंट से कटता था, ये आपके बैलेंस से कटता था। सो समथिंग लाइक दैट। सो वन यू नो एक डिसएडवांटेज हमारा है सेलुलर सिस्टम में, विच इज दैट के यू नीड अ स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर फ्रॉम विच ऑल दीज थिंग्स आर पॉसिबल। वन डिसएडवांटेज। सेकेंड, हैंडओवर इज ऑल्सो नीडेड, यू नो, बिकॉज वन इफ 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 अ यूजर इज ट्रैवलिंग एंड इज मूविंग फ्रॉम वन सेल टू अनदर सेल, देन यूअर बेस स्टेशन मस्ट प्रोवाइड दी हैंडओवर प्रॉपर्टी। ओके, सो दैट मैं अभी खारगर से चलते चलते मैं बाइक पर हूँ, और खारगर से मैं चलते चलते मैंने एंटर हो गया बेलापुर में। ठीक है, सो नाउ आई हैव एंटर्ड इनटू द डिफरेंट सेल। ठीक है, नाउ आई हैव एंटर्ड इनटू द डिफरेंट सेल। मे बी इमेजिन कर लो, खारगर आपका एक सेल है और बेलापुर एक सेल है, उसके बाद में आपका नेरुल एक सेल है। तो इन दिस वे, ओके, सो वी आर हैविंग ऑल दिस सेल। सो आई एम ट्रेवलिंग फ्रॉम खारगर टू नेरुल। ओके, सो व्हाइल ट्रेवलिंग आई विल बी मूविंग टू द बेलापुर फर्स्ट। ओके, सो नाउ आई विल गेट कनेक्टेड टू द बेलापुर वाला बेस स्टेशन। ओके, और वो जब मैं जैसे ही खारगर वाला बेस स्टेशन से मेरा डिस्कनेक्शन होगा, वैसे ही बेलापुर वाले बेस स्टेशन से मैं कनेक्ट होऊंगा। ओके, सो दिस इज कॉल्ड द हैंड ओवर। तो व्हाट योर खारगर वाला बेस स्टेशन विल डू, इट विल हैंड ओवर ऑल द इंफॉर्मेशन ऑफ माई अकाउंट। मेरी इंफॉर्मेशन वो क्या करेगा, हैंड ओवर करेगा बेलापुर वाले को, बेलापुर वाले बेस स्टेशन को। देन बेलापुर वाला बेस स्टेशन विल कलेक्ट ऑल दिस इंफॉर्मेशन एंड विल कंटिन्यू माय सर्विस। ओके, मेरा कॉल शुरू है, मैं ऑन कॉल हूँ, बात कर रहा हूँ, या मैं इंटरनेट सर्विस यूज कर रहा हूँ, मेरे चालू है यूज करना। ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड हैंड ओवर। सो वन बेस स्टेशन हैंड ओवर्स ऑल द इंफॉर्मेशन ऑफ द यूजर टू द अनदर टू सॉरी टू अनदर बेस स्टेशन। ओके, अब वैसे ही मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, बेलापुर भी मैंने क्रॉस किया, और बेलापुर क्रॉस करके नाउ आई एम एंटरिंग इनटू द नेरुल एरिया। ओके, तो कैन जस्ट इमेजिन, बस इमेजिन करो। सो नाउ व्हेन आई एम एंटरिंग इनटू द नेरुल एरिया, तो माय बेलापुर बेस स्टेशन विल हैंड ओवर ऑल दीज इंफॉर्मेशन। ओके, विल हैंड ओवर ऑल दिस इंफॉर्मेशन टू द नेरुल वाला बेस स्टेशन। ओके, तो दोनों के बीच में क्या होगा, कम्युनिकेशन होके ये इंफॉर्मेशन उसको हैंड ओवर कर देगा, फिर अब नेरुल वाला टेक ओवर कर लेगा। ठीक है, फिर नेरुल में जाके मेरा कॉल कंप्लीट हुआ और मैंने कट कर दिया। अब नेरुल वाला जो बेस स्टेशन है, इट विल डू ऑल दोस थिंग्स फॉर मी। ठीक है, मेरा अकाउंटिंग बिलिंग वगैरह वो करके हम आपको इंफॉर्मेशन सेंड कर। ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड हैंड ओवर। सो हैंड ओवर इज ऑल्सो नीडेड। हालांकि दिस इज अ प्रॉपर्टी, दिस इज अ कैरेक्टरिस्टिक, बट दे कॉल इट एज अ वी कैन से यू नो डिसएडवांटेज, बिकॉज हैंड ओवर नीड लॉट ऑफ अटेंशन। ओके, बिकॉज प्रॉपर विदाउट प्रॉपर अटेंशन यू कैन नॉट डू प्रॉपर हैंड ओवर। ओके, मतलब बेस स्टेशन कैन नॉट डू प्रॉपर हैंड ओवर। ओके, सो हैंड ओवर इज काउंटेड अंडर द डिसएडवांटेज। ओके, आई होप यू पीपल्स आर गेटिंग वॉट आई मीन टू से। अरे बोलो, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आवाज नहीं आ रही है किसी की अभी तक? यस ओके okay. सो दिस इज द पैटर्न वॉट वी हैव सीन। 3 सेल एंड 7 सेल क्लस्टर। तो 3 सेल एंड 7 सेल क्लस्टर, अ ग्रुपिंग ऑफ 3 सेल एंड 7 सेल क्लस्टर इज फॉर्म सो दैट फ्रिक्वेंसी कैन बी रीयूज। ओके, सो दिस द मेन रीजन बिहाइंड क्लस्टरिंग इज दैट वी कैन हैव अ रीयूजिंग वी कैन हैव अ फ्रिक्वेंसी रीयूज। ओके, तो F1, F2, F3 तीनों आपस में, अब यू कैन सी F1 के आसपास में आपको कहीं पर भी F1 नहीं दिखेगा। ठीक है, तो लाइक दैट सी।
टू अवॉइड इंटरफेरेंस, टू पॉसिबल मॉडल्स टू क्रिएट अ सेल पैटर्न, व्हाट उसी वाला क्लस्टर है, ठीक है? और ऑल सेल्स विद इन द क्लस्टर वाई, बिकॉज इसके इसके बारे में भी कभी मतलब थोड़ा आपको कहीं ना कहीं आर्टिकल पढ़ने मिलेगा कि वाई दिस पर्टिकुलर सेल शेप हैज बीन चूजन एज अ ये नेचुरल मतलब ई शुड रीच इन ऑल द एरियाज, ओके? फ्यू एरियाज होते हैं ना कभी कभी और अब तो फ्यू अगेन डिस्कनेक्शन वॉज देयर. समवन रिस्पॉन्ड, एम आई ऑडिबल नाउ? यस सर. थैंक यू. सॉरी फॉर दिस पर्टिकुलर डिस्टर्बेंस बिकॉज इट इज फ्रॉम आई थिंक दीज आर द नेटवर्क ग्लीचेज ओनली बिकॉज आई एम रिकनेक्टिंग इन बोथ माई डिवाइसेज. माई मोबाइल हैज गॉट कनेक्टेड नाउ बट माई लैपटॉप इज स्टिल रिकनेक्टिंग बट नॉट शोविंग.
क्या कर सकते हैं? ओके, सो दिस इज अबाउट दीज डायग्राम्स ओनली. ये डायग्राम्स है, डायग्राम्स का एक्सप्लेनेशन यहाँ पर है. सो इन ऑर्डर टू अवॉइड दिस इंटर इन ऑर्डर टू अवॉइड एनी काइंड ऑफ इंटरफेरेंस इन ऑर्डर टू अवॉइड एनी काइंड ऑफ इंटरफेरेंस वी कैन यूज दीज क्लस्टर्स. ओके, तो वी कॉल इट एज अ 3 सेल क्लस्टर एंड 7 सेल क्लस्टर सो दैट द इंटरफेरेंस कैन बी अवॉइडेड. ओके, सो दिस इज अ वेरी कॉमन क्वेश्चन दैट समवन कैन आस्क यू दैट हाउ वी कैन अवॉइड द इंटरफेरेंस इन सेल्यूलर सिस्टम. हाउ वी कैन अवॉइड इंटरफेरेंस इन सेल्यूलर सिस्टम. ठीक है, सो बेसिकली दिस इज द 3 सेल एंड 7 सेल क्लस्टर क्लस्टरिंग पॉलिसी फ्रॉम विच वी कैन अवॉइड द इंटरफेरेंस ऑफ फ्रिक्वेंसीज इन एडजेसेंट सेल. ओके, सो इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते हैं आप लोग. ठीक है, सो इन 3 सेल वी आर यूजिंग ओनली 3 फ्रिक्वेंसीज एंड 7 सेल वी आर यूजिंग 7 फ्रिक्वेंसीज डिफरेंट. ओके, ये भी वही है इसके अंदर हम लोग. हाँ, वन मोर कॉन्सेप्ट इज देयर. ओके, इन ऑर्डर टू रिड्यूस द इंटरफेरेंस यू नो इवन फर्दर सेक्टराइज एंटीनास कैन बी यूज. ओके, सो व्हाट वी कैन डू, देखो कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है, आप खाली बस थोड़ा सा एक बार डायग्राम देखो, यू कैन इजीली अंडरस्टैंड दैट पर्टिकुलर वन. इफ यू विल सी द डायग्राम देन यू विल फाइंड के इन अ पर्टिकुलर सेल इन अ पर्टिकुलर हेक्सागोन शेप सेल अगेन वी आर यूजिंग 3 डिफरेंट काइंड ऑफ फ्रिक्वेंसीज. ओके, सो दीज आर दी सेक्टराइज एंटीना, यानी कि इवन अ सेल इज अगेन सेक्टराइज इन टू डिफरेंट एरियाज. ओके, एंड मल्टीपल फ्रिक्वेंसीज आर यूज इन दैट पर्टिकुलर सेल. ठीक है, मतलब के क्या बोलेंगे उसको, हिरार्की और फॉलो कर रहे हैं, मतलब और उसको हिरार्की में जाके मतलब उसको और थोड़ा सा सेक्टराइज करके उसके अंदर भी हम लोग, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको ये बताया कि इन दिस पर्टिकुलर सेल 1 फ्रिक्वेंसी कैन बी यूज, तो F1 कैन बी यूज. तो यहाँ पर हम लोग उसको और थोड़ा सा अगर कभी इंटरफेरेंस अगर और रिड्यूस करना है, सो इन ऑर्डर टू रिड्यूस दैट काइंड ऑफ इंटरफेरेंस, तो थोड़ा सा और मतलब उसको क्या बोलेंगे ना कंसाइज अगर करना है, देन वी कैन यूज दी सेक्टराइज एंटीना. और सेक्टराइज एंटीना क्या करेगा, दैट सेक्टराइज एंटीना विल वर्क इन दैट पर्टिकुलर रीजन ओनली. सो दैट सेक्टराइज एंटीना विल वर्क इन द F2 रीजन ओनली. ओके, सो विल बी वर्किंग ऑन द फ्रिक्वेंसी नंबर 2 एंड विल वर्क इन दैट एरिया ओनली. तो क्या किया हम लोग ने, थोड़ा उसको और कंसाइज कर लिया. योर फ्रिक्वेंसी 1 विल बी यूज इन दिस पर्टिकुलर एरिया जो. वी कैन हैव 3 सेल क्लस्टरिंग एंड 7 क्लस्टर वी कैन हैव इन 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 ऑर्डर के अंदर 3 ये कोशिश करना है कि अलग अलग
सर यू आर ऑन म्यूट। यस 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 सलवार, मैं अभी मुझे पता चला। सो देर इज अ नेटवर्क इशू, नेटवर्क डिस्टरबेंस बहुत है यहाँ पर, और नेटवर्क इंटरनेट ही नहीं है कॉलेज में। सो आई एम सेंडिंग अटेंडेंस लिंक ऑन चैट बॉक्स, इन चैट बॉक्स प्लीज मार्क योर अटेंडेंस। ओके थैंक यू, जस्ट वेट, हम भेज रहा हूँ। इन कॉल मैसेजेस, ओके एवरीवन, आई हैव शेयर्ड द लिंक, प्लीज मार्क योर अटेंडेंस। ओके सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। ओके रिमेनिंग थिंग्स विल सी ऑन मंडे। थैंक यू, बाय।